السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة آل عمران کی آیت نمبر 34 35 36 بلکہ 35 اور 36 یہ دو آیت ہیں اس سے پہلے آیت نمبر 33 اور 34 کی تفسیر گزشتہ اتوار میں کی تھی اور وہ بھی کچھ باقی ہے تو اس کے تعلق سے بھی کچھ باتیں اور پھر اس کے بعد آگے کی تفسیر انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 33 اور پھر 34 میں انبیاء اکرام کا ذکر فرما کہ بے شک اللہ نے ان اللہ اصطفی آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم حضرت نوح اور آل ابراہیم اور آل عمران کو چن لیا اس پر میں نے گزشتہ اتوار میں تفسیر کی تھی اور آپ لوگوں کو بتایا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر ان لوگوں کا ذکر کیوں کیا ان کے کیا چناؤ ہیں اور ویسے اللہ کے جتنے بھی انبیاء و مرسلین ہیں وہ سب کے سب برگزیدہ ہیں سب کے سب مقبول ہیں لیکن خاص طور پر ان کا ذکر کیا اس کی وجہ بھی میں نے آپ کو گزشتہ اتوار تفسیر میں بتائی آل ابراہیم اور آل عمران کا ذکر کیا کہ اللہ نے انہیں بھی حضرت ابراہیم کی اولاد اور حضرت عمران کی اولاد انہیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری دنیا پر چن لیا علی العالمین ساری دنیا پر چن لیا اب آل ابراہیم میں حد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی داخل ہیں وہ بھی آل ابراہیم ہیں اگر وہی صرف مراد ہوں تو ساری کائنات میں سب سے افضل ہیں اور قیامت تک کے لیے سب سے افضل رہیں گے لیکن اگر وہ مراد نہ ہوں بلکہ حد ابراہیم کی اولادیں مراد ہوں دیگر تو اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے زمانے میں ان کی اولادوں کو چنا ان کے زمانے میں پھر اب ان کا زمانہ نہیں اب حضور کا زمانہ ہے تو حضور بھی آل ابراہیم میں ہیں تو وہ بھی چنے ہوئے اور حضور کی امت اب سب سے افضل ہے اب آل ابراہیم سے بھی یعنی کہ سرکار کے سوا جتنے بھی آل ابراہیم ہیں ان میں سب سے افضل جو ہیں وہ حضور کی امت ہیں اگرچہ وہ آل ابراہیم نہ ہوں اگرچہ وہ آل عمران نہ ہوں آل عمران سے آل ابراہیم سے سرکار کے علاوہ آل ابراہیم میں حضور کو چھوڑ دیں تو حضور کے علاوہ آل ابراہیم اور آل عمران سے افضل اور آل عمران میں بھی جتنے بھی انبیاء مرسلین ہیں ویسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں انہیں چھوڑ دیں انبیاء مرسلین کی بات ہی نہیں ان کے علاوہ کی اولادوں کی بات ہے تو ان میں سب سے افضل جو ہے امت محمدیہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نبیوں کا ذکر فرمایا پہلے کفار کا ذکر تھا کہ ان سے علیحدگی اختیار کرو ان سے یعنی کہ تعلق نہ رکھا جائے اور یہاں یہ کہ انبیاء اکرام کا ذکر کہ یہ انبیاء اکرام ہیں کہ جنہیں ہم نے چن لیا تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے اور ہمیں یہ یعنی کہ تعلیم کہ انبیاء جتنے بھی اللہ کے محبوب اور برگزیدہ بندے ہیں ان کی صحبت اختیار کرنی چاہیے اور ان کی صحبت کے ساتھ ساتھ اللہ کے محبوب بندوں کا ذکر و تذکرہ کرنا چاہیے جیسا کہ اللہ فرماتا ہے اس سے بھی ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے اللہ کے محبوب بندوں کا ذکر و تذکرہ کرنے سے بھی برکتیں بھی حاصل ہوتی ہیں عبرت اور واعظ و نصیحت بھی حاصل ہوتی ہے ان کے حالات جانے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کیسی زندگی گزارنی چاہیے ابھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا تذکرہ جمعہ میں چل رہا ہے تو ہمیں ان کی لائف اسٹائل سے ہمیں پتہ چلتا ہے ان کے زندگی گزارنے کے طریقے سے ہمیں ایک طریقہ ملتا ہے کہ ہمیں کیسی زندگی گزارنی چاہیے اگر ہماری زندگی میں ایسے حالات پیش آتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے ہمیں بھی وہی کرنا چاہیے جو اللہ کے محبوب بندوں نے کیا ہے وہی عمل ہمیں بھی کرنا چاہیے بہرحال تو یہاں یعنی کہ ان کے چناؤں کا ذکر ہوا کہ اللہ نے ان لوگوں کو چن لیا اور پھر یہ کہ حت یعنی یہ انبیاء کرام چنے ہوئے ہیں چنندہ ہیں تو یہ پھول ہیں یہ سب کے سب جو ہیں وہ چنے ہوئے پھول ہیں مہکتے ہوئے پھول ہیں اور کچھ ایسے بھی آل ابراہیم میں سے بھی ہوں آل عمران میں سے بھی کچھ ایسے بھی ہوں گے کہ جو کفار و مشرکین جیسے آل ابراہیم میں حضرت ابراہیم کی اولادوں میں ایسے بہت سے ہیں جنہوں نے بت پرستی اختیار کر لی تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے آل ابراہیم کو چن لیا ابراہیم کی اولاد کو چن لیا تو ان میں تو بہت سے بت پرست بھی ہیں کفار و مشرکین بھی ہیں تو کیا اللہ نے ان کو بھی ساری دنیا میں سب سے افضل بنایا انہیں چن لیا کہتے ہیں ایسا نہیں ہے نا اگر ایک خراب ہو تو ساری قوم خراب نہیں ہوتی حضرت ابراہیم کی پوری قوم کو اللہ نے چنا ان میں سے کچھ خراب ہے وہ چنے ہوئے نہیں ہیں
वो चुने हुए नहीं हैं, है ना। तो कुछ यानी कि जो फूल हैं जिन्हें चुना गया, तो उनमें कुछ कांटे भी है, तो कांटे चुने नहीं जाते, हर फूल के साथ कुछ कांटे लगे हुए होते हैं, है ना। वैसे ही हज़रत इब्राहीम की औलाद को अल्लाह ने मुंतखब किया, चुना, तो उनमें कुछ कांटे भी हैं, उनका शुमार नहीं किया जाएगा, है ना। आजकल देखें एक मसला बड़ा चल रहा है आफरीन फातिमा का, है ना। उसकी माँ का घर था और एक यानी कि उसके भाई की वजह से उसका घर तोड़ दिया गया, पूरा बुलडोज़र चला के पूरा घर ज़मींदोज़ कर दिया गया। तो बहुत से लोग यानी कि पूछा जाता है सवाल कि भाई ये करना सही है या नहीं, तो कुछ तो ऐसे हैं जो गलत बताते हैं, कुछ कहते हैं कि नहीं सही है, जुर्म किया यानी कि गुनाह किया, कानून तोड़ा, तो उसका घर तोड़ा जाना चाहिए ताकि सुधरे, है ना। लेकिन जिन्होंने यानी उन्होंने कोई लॉजिक नहीं समझा, बस इतना कि भाई उसने प्रोटेस्ट किया या उसने जो है कानून तोड़ा तो उसका भी घर तोड़ दिया, अच्छा हुआ, अच्छा हुआ। उन्होंने समझा नहीं कि मामला क्या है, सवाल करने वाले का सवाल क्या है भाई। ये कुछ लोगों ने जिन्होंने समझा उन्होंने क्या आंसर दिया, उनका जवाब ये था भाई गलत काम किया। ये नहीं कि किसी मुसलमान गैर मुस्लिमों ने भी जवाब दिया कि भाई ये गलत काम था। क्यों गलत था? उसने कानून तोड़ा तो उसका घर टूटा, अच्छी बात है, क्या नहीं गलत है, इसलिए कि उसके घर में वो अकेला नहीं रहता था। जिसने कानून तोड़ा वो अकेला नहीं रहता था, उसका पूरा ख़ानदान था। आपने घर तोड़ दिया तो सब रोड पर आ गए, सब के सब बेघर हो गए, तो एक की सज़ा दूसरों को क्यों? एक अगर गुनाह करता है तो सारे लोग बुरे नहीं होते, अगर कुछ अफराद बुरे हों, हर कौम में कुछ अफराद बुरे होते हैं, हर कौम में कुछ अफराद जो हैं वो बुरे होते हैं, गुंडे टाइप के होते हैं, बुरे होते हैं, बुरे काम करते हैं, उनके बुरे काम की वजह से पूरी कौम बदनाम होती है। लेकिन ये कि हमें पूरी कौम को बुरा नहीं समझना चाहिए, बाज़ अफराद की बुराई की वजह से पूरी कौम को बुरा नहीं समझना चाहिए। अगर किसी ने ऐसा काम किया तो उस पर कार्रवाई की जाए, अगर किसी ने है ना कानूनी तौर पर गुनाह किया है तो उस पर कानून के ज़रिए कार्रवाई की जा सकती है, उसे सज़ा दी जा सकती है। बहरहाल हमारा टॉपिक ये कि हज़रत इब्राहीम के औलादों में जो बुतपरस्त थे, मुशरिक कुफर मुशरिकीन थे, अल्लाह ने उन्हें नहीं चुना। अल्लाह ने आल इब्राहिम में जिन्हें चुना है वो बुतपरस्ती से कुफर शिर्क से महफूज रहे, है ना। और जो बुराई जिन्होंने की, जिन्होंने इस तरह के काम किए, वो चुने हुए भी नहीं है। वो समझो कि फूल के साथ कांटे हैं, है ना, और इन कांटों की वजह से फूल को बुरा नहीं कहा जा सकता। गुलाब का फूल है, बड़ा खूबसूरत है, उसके साथ कांटे भी लगे हुए हैं, उन कांटों को देखकर हम गुलाब के फूल को गालियाँ नहीं दे सकते। आपने फूल तोड़ना चाहा या पकड़ना चाहा, आपको कांटा लग गया, आप नहीं कहेंगे कि गुलाब का फूल जो बड़ा बदसूरत है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं। नहीं, गुलाब तो बड़ा खूबसूरत है ही, वो तो बड़ा खुशबूदार है ही और उसकी खुशबू तो बड़ी अच्छी है, है ना। कांटा लगा वो तो फूल के साथ कुछ कांटे होते ही हैं, तो अच्छे लोगों के साथ उनकी कौम में कुछ बुरे लोग भी होते हैं। बहरहाल और आले इब्राहिम में एक ज़ात ऐसी है कि जिसने सब पर पानी फेर दिया, सारे बुरे लोगों पर पानी फेर दिया है, वो ज़ात है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो एक ऐसे जो सब पर भारी हैं, जिन्होंने सारे बुरे लोगों पर पानी फेर दिया, उनकी वजह से आले इब्राहिम मकबूल है और अशरफ और बुज़ुर्ग बरतर है ना। हालाँकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी कि बैतुल्लाह में, है ना, बैतुल्लाह में आप देखिए ये निस्बतों की बात है कि आले इब्राहिम में सरकार हैं कि जिनकी वजह से आले इब्राहिम को इतना आला मकाम मिल गया कि ये चुनिंदा आपके ख़ानदान में आबा अजदाद सब के सब चुने हुए हैं, हत यानी सरकार से लेकर सरकार के वालिद हत अब्दुल्लाह से लेकर अदनान तक और हत अदनान से लेकर हत इस्माइल तक सब के सब चुनिंदा हैं और सब के सब को अल्लाह ने कुफ्र शिर्क से महफूज रखा। सब मुवहिदीन थे, आपके आबा अजदाद में एक भी ऐसा नहीं कि जिसने कुफ्र शिर्क किया हो, अल्लाह ने हुजूर की बरकत से इन सब को महफूज रखा हुआ है, है ना। तो ये सब चुनिंदा हैं, चुनिंदा लोग हैं और सबके हालात अगर आप पढ़ेंगे ना, हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नसब बयान किया तो सरकार ने हमेशा अपना नसब अदनान तक बयान किया, अदनान से इस्माइल तक भी कुछ आबा व अजदाद हैं जिनका जिक्र सरकार ने कभी नहीं किया, वो मशहूर भी नहीं है और हमें भी इनका जिक्र नहीं करना चाहिए, पता नहीं बीच में से कोई छूट जाए, इसलिए कि पता ही नहीं है। कुछ लोग हज़रत आदम तक हुजूर का नसब बयान कर जाते हैं, हालांकि ऐसा नहीं करना चाहिए, अदनान तक जिक्र करें, ये बिल्कुल सही रिवायतों से साबित है। अदनान से हज़रत इस्माइल तक का जो नसब है वो अहादीस से या सही तरीके से साबित नहीं है, हमें उनके नाम नहीं पता, तो हम बस ये कहें कि अदनान तक सही बयान करें और फिर हज़रत अदनान मिन औलाद इस्माइल, वो हज़रत इस्माइल के औलाद में से हैं हज़रत अदनान, बस इतना कह देना काफ़ी है। हज़रत इस्माइल से फिर हज़रत इब्राहिम और ऊपर का नसब वो साबित है। तो बहरहाल हज़रत आले इब्राहिम को अल्लाह ने चुना और इसी तरह से
دیگر انبیاء کرام کو چنا. اللہ نے یہ آیت مبارکہ بیان کی کہ چونکہ یہود, میں نے شان نزول بیان کیا تھا, یہود کہتے تھے کہ حضرت ابراہیم, حضرت یعقوب, حضرت عیسیٰ یہ جو ہیں اللہ کے محبوب اور ہم بھی اللہ کے محبوب ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ محبوبیت جو ہے وہ اللہ کے رسول کی اتباع میں ہے. ہر زمانے میں اس زمانے کے پیغمبر کی اتباع میں نجات ہوتی تھی اور اللہ کی محبوبیت ہوتی تھی, ویسے ہی اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں تو ان کی اتباع اور پیروی میں نجات بھی ہے اور اللہ کی محبوبیت بھی ہے. اللہ کا محبوب بننا ہے, ان کی پیروی کرو. اگلے انبیاء کرام تھے تو ان کی پیروی لازم تھی, یہ ہیں تو اب ان کی پیروی لازم ہے. بلکہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر آج کے زمانے میں موسیٰ ہوتے تو انہیں بھی میری پیروی کرنی پڑتی. اگر آج کے زمانے میں حضرت موسیٰ ہوتے, ہے نا, ویسے یعنی یہ بات اس لیے فرمائی تھی سرکار نے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ توریت کی باتیں یعنی کہ دوسروں سے سنتے, ان کی کتاب پڑھتے اور آ کر سرکار کی بارگاہ میں آ کر سنا, اللہ یا رسول اللہ توریت میں ایسا لکھا ہے, یا رسول اللہ پتہ ہے توریت میں ایسی بات ہے, توریت میں یہ بھی کہا گیا ہے. تو سرکار فرماتے ہیں عمر تیرے لیے قرآن کافی ہے, تیرے لیے قرآن کافی ہے, توریت کو چھوڑ, توریت کو چھوڑ. یہ اللہ کے رسول نے بڑی یعنی کہ یہ واقعہ بھی ہونا ضروری تھا تاکہ ہمیں پتہ چلے توریت بھی اللہ کی کتاب تھی, انجیل بھی اللہ کی کتاب تھی, لیکن اب وہ قابل عمل نہیں ہے. اب کوئی یہ کہے کہ توریت میں تو یہ حکم تھا, اب اگر اس پر بھی عمل کر لے تو چل جائے گا, کہتے نہیں انجیل میں تو یعنی کہ سمجھے کہ عیسائیوں کے یہاں تو خنزیر کھانا بھی حرام تھا, حلال تھا, وہ لوگ کھاتے تھے, تو ہم بھی کھا لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, فوراً جا کر دماغ الٹ سکتا ہے بندے کا. ہاں تو کہتے ہیں کہ یہ استدلال درست نہیں ہے. اسی طرح سے شراب وغیرہ بھی ان کے یہاں تو جواز لیکن ہمارے یہاں وہ بھی حرام. تو کہنے کی بات یہ کہ اب توریت انجیل پر عمل نہیں ہو سکتا, اب قرآن آ گیا اس نے ان سب کو ختم کر دیا, منسوخ کر دیا, اب ان کا حکم نہیں چلے گا. کہتے ویسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں, اب حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کی پیروی نہیں, اب حضور کی پیروی لازم و ضروری ہے. اب یہود حضرت موسیٰ کی پیروی کریں تب بھی کافر, اب حد یعنی نصارہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کریں تو بھی کافر, انہیں اگر ایمان والا بننا ہے تو رسول کی پیروی کرنا ضروری ہوگا. رسول کی پیروی ضروری بننا تو وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتے. ہاں جب تک سرکار نہیں تھے حضرت عیسیٰ کی پیروی یہ ایمان کے لیے کافی تھی, اور حضرت عیسیٰ نہیں تھے تو حضرت موسیٰ کی پیروی مومن ہونے کے لیے کافی تھی. لیکن سرکار آ گئے, حضرت عیسیٰ آئے تو موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کافی نہیں, اب حضرت عیسیٰ کو ماننا ضروری, اور سرکار آ گئے تو اب حضرت عیسیٰ کی بھی پیروی کافی نہیں, ان پر بھی ایمان کافی نہیں, اب سرکار پر ایمان لانا ضروری ہے. تو کہنے کی بات یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو چنا اپنے یعنی کہ تمام مخلوقات میں سے, تو یہ اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں. اور رب ارشاد فرماتا ہے آگے 34 نمبر کی آیت میں, ذریتم بعد و ہم ان بعد, یہ ایک دوسرے کی اولادیں ہیں, یہ ایک دوسرے کی اولادیں ہیں یعنی جن کا میں نے ذکر کیا یہ ایک دوسرے کی اولادیں ہیں. اب ہم نیچے سے لیں آل عمران سے کہ آل عمران حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے یعنی کہ نانا حضرت عمران ہیں, تو حضرت آل عمران یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام, ان کی والدہ حضرت مریم اور ان کے والد حضرت عمران, اور ان یہ حضرت عمران کا سلسلہ سب اوپر جاتا ہے حضرت اسحاق تک, بنو اسرائیل سے ان کا شجر نسب ملتا, تو حضرت اسحاق یہ حضرت یعنی کہ یعقوب کے بیٹے, حضرت یعقوب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے, حضرت یعقوب تک پہنچتا, حضرت یعقوب حضرت اسحاق کے بیٹے, اور حضرت اسحاق حضرت ابراہیم کے بیٹے, یہ ہے یعقوب بنو اسرائیل کو یعنی یعقوب علیہ السلام کا لقب بنو اسرائیل ہے اور ان کی اولادوں کو بنو اسرائیل کہا جاتا ہے. تو عمران کا نسب جا کر ملے گا حضرت یعقوب تک جو اسرائیل ہیں, اور پھر یعقوب بیٹے ہیں حضرت اسحاق کے, حضرت اسحاق بیٹے ہیں ہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے, پھر آل ابراہیم, تو حضرت آل ابراہیم میں بھی اللہ کے رسول بھی آ گئے, اللہ کے رسول کا بھی نسب جا کر ملتا ہے حضرت اسماعیل تک, حضرت اسماعیل جو ہے وہ حضرت ابراہیم, تو آل ابراہیم یہ ہو گئے, اور پھر حضرت ابراہیم یہ نسب میں اوپر جائیں تو حضرت نوح کی اولاد میں سے اوپر جائیں تو حضرت نوح کی اولاد میں سے حضرت ابراہیم, اور حضرت نوح اوپر جائیں تو حضرت آدم کی اولاد میں سے ہیں. تو حضرت آدم کا ذکر حضرت آدم کی اولاد میں, حضرت نوح کا ذکر حضرت نوح کی اولاد میں, حضرت ابراہیم کا ذکر حضرت ابراہیم کی اولاد میں, حضرت اسحاق کے ذریعے آل عمران کا ذکر, حضرت اسماعیل کے ذریعے آل ابراہیم کا ذکر, تو یہ سارے ایک دوسرے کی اولادیں ہیں. ذریتم بعضھا من بعض, یہ ایک دوسرے کی اولادیں ہیں, واللہ سمیع علیم, اور اللہ سننے والا جاننے والا, اللہ ہی سننے والا جاننے والا, جو کچھ تم
अकीदा रखते हो इन बरगुज़ीदा लोगों के बारे में, इन बरगुज़ीदा बंदों के ताल्लुक़ से, अल्लाह के रसूल के ताल्लुक़ से, आले इमरान के ताल्लुक़ से, आले इब्राहिम के ताल्लुक़ से, और जो कुछ भी तुम हज़रत आदम नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कहो, जो कुछ भी तुम्हारा अकीदा हो या तुम कहते हो, अल्लाह सुनता भी है और जानता भी है। अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है ना, उससे कोई चीज़ पोशीदा नहीं है। अब आज की जो हमारी आयत है आल इमरान की, आयत नंबर 35, अल्लाह ताला फरमाता है, इज़ क़ालत इमरातु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्ररा। जब याद करें, इज़ जो है ना वो याद करने के माना में भी आता है और याद दिलाने के माना में भी आता है। ये कि याद करें, ए महबूब याद करें या अपनी उम्मत को याद दिलाएँ, है ना। क्या क़ालत इमरातु इमरान, इमरान की बीवी ने कहा, याद करें कि जब इमरान की बीवी ने कहा, ये इमरान कौन, वो हज़रत ईसा के नाना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नाना। तो इमरान की बीवी, इनका नाम जो है हन्ना है, लेकिन कुरान का उसलूब और तरीका ये है कि कुरान ने किसी औरत का नाम जिक्र नहीं किया, किसी औरत का नाम, यानी औरतों की बातें तो की लेकिन किसी औरत का नाम नहीं लिया। इमरान तो फिरौन कहा, फिरौन की बीवी, लेकिन हज़रत आसिया का नाम लिया नहीं है, है ना। इमरान तो इमरान कहा, इमरान की बीवी, लेकिन उनका नाम नहीं लिया, उनका नाम हन्ना था। इसी तरह से कद समी अल्लाह, 28वां पारा जो शुरू होता है, कद समी अल्लाह कौल लती तुजादिल का, ए महबूब अल्लाह ने उस औरत की बात सुन ली जो आपसे झगड़ा कर रही थी, अन ज़ौजहा या फी ज़ौजहा, अपने शोहर के बारे में। तो वो हज़रत खौला हैं, उनकी भी बात की लेकिन नाम नहीं लिया। हज़रत आयशा सिद्दीका की सूरह नूर में तहारत व पाकिजगी की आयत नाज़िल फरमाई कि आपकी बीवी के बारे में लोग ये कहते हैं, नाम नहीं लिया। तो किसी का नाम, औरत का नाम कुरान में नहीं लिया जाता सिवाय सैयदा मरियम के। सिर्फ सैयदा मरियम हैं जिनका नाम लिया गया। नाम लेने की वजह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम ही इब्ने मरियम, ईसा इब्ने मरियम। तो एक उनका नाम लिया, हज़रत ईसा का नाम था, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे नहीं हैं, हज़रत ईसा खुदा के बेटे नहीं, ये साबित करने के लिए अल्लाह ने ईसा इब्ने मरियम कहा कि सिर्फ ईसा नहीं कहा, वरना तो इनका अकीदा ईसा अल्लाह के बेटे, इब्नुल्लाह हैं, अल्लाह के बेटे। अल्लाह ने रद्द फरमाया, ईसा इब्ने मरियम वो मरियम के बेटे हैं, और जैसे दूसरों के नसब इंसानों से हैं, वैसे ईसा अलैहिस्सलाम का नसब भी इंसान से हैं, वो हज़रत मरियम हैं, है ना। तो वो अल्लाह के बेटे नहीं हो सकते, जैसे यानी कि हमारे नसब अपने बाप की तरफ मंसूब हम हैं कि फ़ला इब्ने फ़ला, वैसे ईसा अलैहिस्सलाम भी इंसानों ही की तरह ईसा इब्ने मरियम कहे जाते हैं, ईसा इब्नुल्लाह नहीं कहा जाता। अगर वो अल्लाह के बेटे होते तो अल्लाह कुरान में उन्हें ईसा इब्नुल्लाह कहता, माशाल्लाह, लेकिन अल्लाह ने ईसा इब्ने अल्लाह नहीं, ईसा इब्ने मरियम कहकर रद्द कर दिया, वो अल्लाह के बेटे नहीं हैं। तो हज़रत मरियम का नाम आया, और जब आ ही गया था तो अल्लाह ने हर जगह मरियम का नाम ले लिया, हर जगह नाम ले लिया कि एक ये औरत है कि जिनका नाम लिया गया। और दूसरी वजह हज़रत मरियम का नाम लेने की ये भी कि हज़रत मरियम जो है ना, उनका ख़ास तज़किरा अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया, ख़ास तज़किरा है उनके, यानी कि हज़रत ईसा की विलादत का जिक्र है, उनका मीलाद मनाया गया। अच्छा, दूसरी बात ये भी पता चलती है कि मीलाद मनाना ये सुन्नत इलाहिया है, ये अल्लाह की सुन्नत। अभी देखें, ये मीलाद का जिक्र शुरू हो रहा है, ये पूरा मीलाद बयान, हज़रत मरियम का मीलाद और हज़रत मरियम के मीलाद के बाद हज़रत ईसा का मीलाद बयान किया जाएगा। ये कुरान में अल्लाह मिलाद बयान कर रहा है। मिलाद में होता क्या भाई, उनकी विलादत के चर्चे, उनका तस्किरा है ना। हम भी अल्लाह के रसूल की मिलाद में क्या करते हैं, मिलाद रसूल का जिक्र करते हैं, आपकी पैदाइश का जिक्र करते हैं, आपके औसाफ़ बयान करते हैं। अल्लाह ने भी यही काम किया, हज़रत मरियम का पहले जिक्र होगा, और कहाँ से शुरू किया, आपकी नानी से, हज़रत मरियम की वालदा से, यानी हज़रत ईसा की नानी, वहाँ से शुरू किया कि इस क़ालत इमरातु इमरान, इमरान की बीवी ने बात कही। अभी ये स्टार्टिंग, अभी मरियम पैदा नहीं हुई है, उससे पहले क्या हुआ, अल्लाह वहाँ से शुरू कर रहा है। हम भी सरकार पैदा नहीं हुए, उससे पहले क्या वाक़यात हुए, हम वो पहले बयान करते हैं, फिर सरकार की विलादत का तस्करा, फिर सरकार के हालात, आपके औसाफ, आपके अखलाक, आपका बचपन सब बयान किया जाता है। यही मीलाद है, ये मीलाद बयान करना सुन्नत इलाहिया है, ये सुन्नत इलाहिया। और ईसा इब्ने मरियम कहकर अल्लाह ने यह बताया कि जिसकी विलादत हो वो खुदा नहीं हो सकता, जो पैदा हुआ, जिसका मीलाद बयान किया जाए ना, जिसकी विलादत हो वो खुदा नहीं हो सकता। पता ये चला कि मीलाद, किसी की विलादत का जिक्र, ये शिर्क को ख़त्म करने वाला है कि वो खुदा हो ही नहीं सकता। तो हम भी रसूल का मीलाद मनाते हैं, ये मीलाद मनाकर हम ये बताते हैं कि रसूल खुदा नहीं है, वो खुदा से जुदा नहीं लेकिन खुदा भी नहीं है,
खुदा नहीं है, इसीलिए हम मिलाद मना रहे हैं। अगर खुदा होते तो मिलाद नहीं मनाया जाता, अगर खुदा होते अल्लाह का मिलाद नहीं मनाया जाता, इसलिए कि अल्लाह पैदाइश से पाक है और जिसकी पैदाइश हो वो खुदा नहीं हो सकता। पता चला हुजूर का मिलाद बनाकर शिर्क को ख़त्म करो कि वो खुदा नहीं है। हम सलातो सलाम पढ़ें लेकिन हम किसका सलाम पढ़ें, किसको सलाम कर रहे हैं, किसको सलाम पढ़ें भाई? अल्लाह को सलाम कहा ही नहीं जा सकता। अल्लाह को सलाम कभी आपने सुना अस्सलाम या अल्लाह, अस्सलाम अलैका या अल्लाह, अल्लाहुम्मा सलाम, ऐसा कहा? हमने नहीं कहा, इसलिए कि वो खुद सलाम है। अल्लाहुम्मा अंता सलाम है, अल्लाह तू ही सलाम है, तुझको सलामती की ज़रूरत नहीं है, हम तुझे सलाम करें ये सलाम की ज़रूरत नहीं। अल्लाहुम्मा अंता सलाम है, अल्लाह तू ही सलाम, और तेरे ही ज़रिए से हमें भी सलामती मिलती है ना। तो अल्लाह को सलाम हम कभी नहीं करते, तो हमने कभी नहीं कहा अस्सलामु अलैका या अल्लाह, हमने नहीं कहा। तो हमने क्या कहा? अस्सलामु अलैका या नबी, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, है ना, ये हमने कहा। अच्छा ये क्यों कहा हमने, हमने क्यों कहा भाई, आपको क्या ज़रूरत है ये कहने की? कहते इसलिए कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, तुम उन पर दुरूद भी भेजो और सलाम भी। तो हमने कहा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। तो सवाल पैदा होता है, ये बात जो ने यहाँ से हटकर है लेकिन अब आ गई है तो मैं कह दूँ, बता दूँ। अब ये सवाल ये पैदा होता है कि ये या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल आप सलाम, वो कहाँ यहाँ कहाँ हैं, हैं यहाँ है कि तुम उनसे कह रहे हो अल्लाह के रसूल आप पर सलातो सलाम हो, दुरूद सलाम हो, कहाँ हैं? कहते हैं नहीं, यहाँ नहीं है। चलो मान लिया यहाँ नहीं है, हालांकि अहले सुन्नत जमात का अकीदा तो ये है कि सरकार हाजिर और नाजिर हैं, हाँ वो हमारी सुनते हैं, हाँ दूर और नज़दीक के सुनने वाले वो कान काने लाड़े करामत पे लाखों सलाम, वो दूर और नज़दीक सबकी सुनते हैं, ये हमारा अकीदा। लेकिन चलो मान लो कि वो यहाँ है भी नहीं और सुनते भी नहीं, ये मान रहे हैं, फ़र्ज़ कर रहे हैं, हमारा अकीदा है नहीं लेकिन हम मान लेते हैं। चलो तुम्हारी मान ली कि वो यहाँ नहीं है, और ये भी मान लिया कि वो सुनते भी नहीं हैं, मदीने में रोज़े रसूल में है, है ना। आप फ़ज़ाइल आमाल नाम की किताब है, जो लोग कहते हैं कि रसूल दूर से नहीं सुनते उनकी किताब है, वो कहते हैं कि जब रोज़े रसूल पर हाजिर हो ना तो वहाँ दुरूद की कसरत करो और वहाँ जाकर अर्ज़ करो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, वहाँ जाकर कहो। क्यों? इसलिए कि अब सामने हैं, अब वो सुनेंगे। अकीदा तो उनका भी है कि सुनेंगे, लेकिन कहाँ सुनेंगे? रोज़े के सामने खड़े होकर कहो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह तो सुनेंगे, यहाँ से कहोगे तो नहीं सुनेंगे। चलो ठीक है, हमने मान लिया नहीं सुनते, मान लो भाई नहीं सुनते, है ना। लेकिन अल्लाह के रसूल की हदीस मुबारक सरकार इरशाद फरमाते हैं कि तुम दुरूद व सलाम पढ़ोगे तो फरिश्ते मुझ तक पहुँचाएँगे, फरिश्ते मामूर हैं हमारा दुरूद व सलाम पहुँचाने के लिए मामूर है। तो अब वो कैसे पहुँचाएँगे? हमने आपसे कह दिया, मिसाल के तौर पर आप हमसे मुलाकात के लिए आए, मुलाकात हुई, तो अब मैंने कहा, यानी मुझसे मुलाकात हुई आपकी, हमने सलाम, हमने तो आमने सामने कहा अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, हमने आमने सामने कह दिया, लेकिन अब आप जा रहे थे, मैंने कहा वालिद साहब को, आपके वालिद साहब को भी सलाम कहना, है ना। तो आपके वालिद साहब को, अब आपने जाकर वालिद साहब से कहा कि भाई मौलाना ने आपको सलाम कहा है, तो उनको जवाब क्या देना है? वालेकुम अलैहिस्सलाम, तुझ पर भी और उन पर भी सलाम, तुझ पर भी और उन पर भी सलाम। तो अब ये हमारा, आप यानी कि मेरे वालिद, आपके वालिद मेरे सामने नहीं थे तो मैंने आपके ज़रिए, तो अब आपने जाकर क्या क्या मौलाना ने सलाम कहा है, है ना, आप यूँ जाकर कहते हैं। लेकिन हम यहाँ कहते हैं ना अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, तो ये फरिश्ता लेता है और इस जुमले को ले जाकर कहता है या रसूलल्लाह फ़लाँ ने नौसारी से फ़लाँ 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 ने अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह कहा है, सलाम पहुँचाता है, उन्होंने ये कहा है। तो रसूल जवाब देते हैं वालेका, फरिश्ते से कहते हैं वालेका वालेहुमुस्सलाम, तुझ पर भी और उन सब पर भी सलाम हो। तो सलाम का जवाब भी हमें तो आ जाता है, है ना। अब फरिश्ता वापस हमें पहुंचाने नहीं आता, जैसे आप वापस आते हो, आपके अब्बा ने जवाब दिया उसके बाद वापस आते हो कि भाई हमारे अब्बा ने वापस तुमको जवाब दिया, नहीं ये कहने नहीं आते, वैसे फरिश्ता भी कहने नहीं आता वापस, लेकिन ले तो गया, और जब ले गया ना तो वो जुमले ले जाता है कि क्या कहा है उसने, या नबी सलाम अलैक कहा है, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम कहा है, ऐ शहंशाह मदीना अस्सलातु वस्सलाम का, या जो भी कहा हो, जो कहा वो रसूल की बारगाह में पहुँचाता है। तो चलो तुम्हारी मान ली कि नहीं सुनते, नहीं सुनते तो फरिश्ता तो ले जाता, ये तो मानो, ये तुम्हारी किताबों में लिखा कि फरिश्ते ले जाते, जब फरिश्ते ले जाते तो हम जैसा सलाम भेजते हैं वैसा पहुंचाते हैं, और जब उन्होंने पहुंचा तो भाई तुम भी पहुंचाओ ना,
तुम भी पहुँचाओ, हुजूर तक दुरुद तो दुरुद सलाम तो पहुँचाओ। ये कहते बस एक ही में पहुँचाएँगे क्या, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना, दुरुद इब्राहिम ही पढ़ेंगे। दुरुद इब्राहिम अफजल है लेकिन सलाम नहीं है उसके अंदर, सिर्फ दुरुद है, सलाम नहीं है। तो सलाम कब करो, सलाम कब पढ़ोगे, कब यानी भेजोगे? तो फिर सलाम में यानी कि कहते हो नमाज में भेज दिया, तो भाई नमाज में अलग है, वो तो लाजिम है, लेकिन वैसे रब ने फरमाया इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते भेजते ही रहते हैं, युसल्लून अलन नबी, नबी पर दुरूद व सलाम दुरूद भेजते रहते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, ऐ लोगो तुम उन पर दुरूद भेजो और बहुत बहुत सलाम भेजो, दुरूद भेजो और वसल्लिमु तस्लीमा, बहुत सलाम भेजो। तो तुम कब भेजोगे? हाँ हमें भी भेजना है, तो खैर भेजते रहें। बात यह कि इमरान की बीवी ने कहा रब्बी इन्नी नज़र तो लक, ऐ मेरे रब मैंने तेरे लिए नज़र मानी, मन्नत मानी, क्या माफ़ी बतनी मुहर्रा, जो कुछ मेरे पेट में है वो तेरे लिए आज़ाद है। बस एक दो बात बता दूँ फिर इंशाल्लाह आगे ये आयत जो इंशाल्लाह आगे पार्ट टू में हम आएँगे 34 और 35 में। तो ये यानी कि दुआ कर रही हैं क्या, मैंने नज़र मानी तेरे लिए, ऐ अल्लाह मैंने तेरे लिए नज़र मानी, जो भी मेरे पेट में है हमल ठहरा, जो भी मेरे पेट में है वो तेरे घर के लिए बैतुल मुकद्दस के लिए आज़ाद है ना। असल में होता ये था, असल में पहली बात तो ये कि ये इनके वालिद जो हैं, इनका नाम हतीमरा, इमरान की बीवी, इनका नाम हन्ना है, हन्ना, ये हन्ना बिनते फाफूज़ा, फाफूज़ा इनके वालिद का नाम है। अब फाफूज़ा की दो बेटियाँ थी, एक हन्ना और दूसरी ईशा, है ना, ये दो बेटियाँ थीं और दोनों की दोनों जो हैं औलाद बगैर की थी, दोनों को औलाद नहीं थी। एक हन्ना इमरान की बीवी हैं, हत इमरान की, और हत ईशा जो हैं वो हत ज़करिया की बीवी हैं, हत ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी हैं, और ये दोनों लावलद हैं, दोनों को औलाद नहीं। अब जो है हत एक दिन जो है ना, उन्होंने एक चिड़िया, हत हन्ना ने एक चिड़िया को देखा, वो अपने बच्चे को दाना खिला रही है, तो इनके दिल में ख्याल आया यार मेरा भी बच्चा होता तो मैं भी उसे प्यार करती, उसके साथ यानी कि मोहब्बत करती, उसे भी खिलाती पिलाती। अब उसे देखकर ख्याल आया तो दुआ की, अल्लाह तू मुझे भी औलाद अता फरमा, अपनी जानिब से अपने फजल करम से मुझे भी औलाद अता फरमा, बूढ़ी हो चुकी है, उम्र ज़्यादा हो चुकी है, लेकिन दुआ की अल्लाह मुझे भी औलाद अता फरमा, मैं भी उसे लाड़ प्यार करूँ, उसे खेल लगाऊँ, है ना। तो दुआ की, अल्लाह ने कबूल फरमा ली, अल्लाह ने कबूल फरमाई, और जैसे ही दुआ की हैज़ शुरू हो गया, पीरियड शुरू हो गए, हालांकि बुढ़ापे में पीरियड ख़त्म हो जाते, बंद हो जाते हैं, लेकिन इन्होंने दुआ की, बुढ़ापे में थी, दुआ की अल्लाह तूने भी मुझे औलाद दी होती तो मैं भी उससे प्यार करती, हैज़ शुरू, पीरियड आ गया। अब आ गया तो इनको लगा अरे इस उम्र में पीरियड आ नहीं सकता, लेकिन आ गया मतलब अल्लाह ने दुआ कबूल की है। अब कहते हैं कि उन्होंने दुआ की कि अल्लाह अगर तूने मुझे बेटा दिया ना, अगर तूने मुझे औलाद दी तो मैं उसे बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए आज़ाद करती हूँ, उसे वक्फ करती हूँ। वक्फ ये उस ज़माने में उनकी शरीयत में औलाद का वक्फ भी था, और उस ज़माने में रिवाज ये था, चूँकि उनके यहाँ ये नहीं था कि माल गनीमत हासिल हो या और किसी तरह माल आता हो दीन के काम के लिए, तो दीन के काम हो सके तो लोग अपनी औलादें वक्फ करते थे कि भाई बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए मैंने अपना, दीन की खिदमत के लिए अपनी औलाद को वक्फ किया, अपना बेटा वक्फ किया। और बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए औलाद लड़का ही वक्फ हो सकता था, लड़का ही वक्फ हो सकता था कि भाई औरत है, लड़की है तो फिर उसे हैज़ो निफास आएगा तो उतने दिन वो काम नहीं कर सकेगी, और वो सारे काम नहीं कर सकती जो लड़के काम कर सकते हैं। तो इन्होंने बज़ाहिर ये दुआ की, पता नहीं कि अब क्या होगा, लेकिन दुआ ये की कि बैतुल मुकद्दस के लिए मैंने वक्फ किया, गोया के उन्होंने ये कहकर दुआ कर दी है कि अल्लाह लड़का ही अता करना, लड़का है मांग लिया, लड़का मांग लिया, कहा भी नहीं कि लड़का अता करना, और मांग भी लिया है, जैसे कि बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए मांगा, और बैतुल मुकद्दस की खिदमत लड़के ही करते थे, तो दुआ की। अब ये हमल ठहर गया, कहते जब हमल ठहरा उसके चंद महीनों में, यानी कि अभी हामिला थी कि हत इमरान की वफ़ात हो गई। अच्छा हत इमरान ने बशारत दी हुई थी, हत इमरान ने बशारत दी हुई थी कि ईसा अलैहिस्सलाम आने वाले हैं, हत ईसा मसीह पैदा होने वाले हैं। अब ये बशारत दी हुई थी बनु इसराइल को, तो हर कोई इंतज़ार कर रहा था, और जब ये हत हन्ना हामिला हुई तो लोगों को लगा हाँ अब हज़रत ईसा की पैदाइश होगी। उधर यहूदियों में भी हड़कंप मचा हुआ है, बिल्कुल एकदम वहाँ भी परेशान है, क्या वो हामिला हो गई, बुढ़ापे में हामिला हुई, कि ऐसा तो नहीं कि
कि वो ईसा मसीह आने वाला कह रहे हैं। बनू इसराइल का नजात दहिंदा, बनू इसराइल को नजात देने वाला, यहूद बड़ा सताते थे, तो ये कि उनको नजात देने वाला आने वाला है, ईसा मसीह आने वाले हैं, तो यहूदियों में भी धमाल कि वो तो नहीं आने वाला, देखते हैं यार, हामिला हो गई, टेंशन, सबको टेंशन था। लेकिन अब यानी इन्होंने दुआ कर दी है और दुआ में जो है ना इन्होंने मांग लिया है, यानी नज़र मान ली, मन्नत मान ली है। अब जब वो पैदा हुआ तो जब यानी फतकबल मिनी ये दुआ कर दिया, अल्लाह तो मेरी जानिब से उससे कबूल फरमा, मैंने दुआ कर ली और मेरी जानिब से जो भी है मैंने नज़र मानी, मन्नत मान ली, वो तेरे लिए आज़ाद है बैतुलमक़दस की खिदमत के लिए, अल्लाह तो इस दुआ को कबूल फरमा। अब आगे क्या हुआ इंशाअल्लाह आइंदा तफसील में बयान होगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।